दोस्तों ये चटनी पॉट है अपने मिक्सर का। इस चटनी पॉट के अंदर ये देखो सिर्फ पॉट घूम रहा है, ब्लेड नहीं घूम रहा है। इसकी शाफ्टिंग ख़राब है और इसमें आड़ा पीले आ गया, इससे पानी निकलता है और बराबर नहीं चलता है। इसका बुश भी ख़राब है, बुश और शॉप दोनों बदलने हैं अपनों को। ये बुश और ये शॉप, ये दोनों अपन नए डाल रहे हैं इसमें, एकदम आसानी से डाल सकते हैं। आपको बताता हूँ मैं। इसके थ्रेड उल्टे होते हैं, इसको उल्टी साइड जिधर टाइट करते हैं उधर खोलना पड़ता है। ये देख सकते हैं आप, शॉप का गाला स्लिप हो गया। ये गाला इसका सही है और ये बुश में पीले आ गया है। बुश भी नया डालना है अपने। और इसको पहले शॉप को खोल लेते अपन। ये जूनी शॉप, नई शॉप को पहले ये ब्लेड में फिट कर लेते हैं अपन। शॉप बढ़ गई अपन। और ये बुश, ऐसा कुछ भी लाग लगाना है इसको, इसके बाद में इसमें रखना है। उसके लिए अपनों को ऐसी कोई शॉप लगेंगी जो बुश के ऊपर बैठ जाए, उससे इसको ठोक देंगे। जो बुश से साइज़ कम है इसकी, ये निकल गया जूना बुश, देख सकते हैं आप। इसको वापस लाग पे लगा दिए, नया बुश लिए। ऐसी कोई शॉप ये परफेक्ट स्पेशल इसकी है बुश लगाने के लिए। दूसरी भी रही जो बुश के माप से है, उसको ऊपर ऐसा रख के आप ठोक सकते हैं। ये पोजीशन होना चाहिए, थोड़ा सा बाहर होना और ये अंदर से इतना होना। थोड़ा सेंटर में भी रखे से चल जाएगा, ज़्यादा अंदर डालेंगे ना तो बराबर नहीं चलेगा। बस ये बुश ठोक दिया अपन ने, लेकिन अब इसमें शॉप जाएंगी नहीं क्योंकि बुश ठोकने के बाद बारीक हो जाता है। ये राइमर आता है, ये राइमर घुमाना पड़ता है इसके अंदर, जब ये शॉप के माप से कटिंग कर देता है इसको। ये हो गया राइमर घुमाना, एक हाथ घुमा दिया उसमें क्लियर हो जाता है वो। आप देख सकते हैं, आप एकदम क्लियर बैठ गया है। इसमें प्ले भी नहीं होता है। अब इसको फिट कर देना है अपनी पोजीशन के हिसाब से। उसमें वाइसर डाल दो, ज़्यादा ऊपर नहीं होना ब्लेड, नॉर्मल होना चाहिए, बस इतना चलेगा। और इसमें एक बूंद ऑयल का डाल देना है। थोड़ा सा ऑयल ये लगा दिए। तो इधर से देखना है वाइसर लग रहे या नहीं लग रहे। शायद एक वाइसर बैठेगा इसमें, एक वाइसर और लगाता हूँ मैं। एक वाइसर इधर से, ये बिंगरी कपड़ा रफ बोलते हैं इसको। बैठ गया। इसमें ज़्यादा पिले नहीं चाहिए, थोड़ा सा पिले होना, या फिर नहीं भी रहा चलेगा, बाकी बर्तन फ्री होना चाहिए। ये हो गया। अब इसको एक फुल टाइट में कर लेते हैं अपन। ये बन गया अपना पॉट, नए जैसा स्मूथ।
हो गया कंप्लीट।